जी अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि ये जीएम कोई रिपेयरिंग सेंटर से वीडियो आज आ रही है। ये डिस्पेंसर तैयार हो रहा है। ये सारा जंग आलूदा था, इसको तैयार शेयर किया, इसके पीस वगैरह लगाए गए नए। तो अब इसको रंग किया जा रहा है और इसकी नई शक्ल आपको इंशाल्लाह हम जल्द ही दिखाएंगे। ऐसे ही आप हमारे साथ जुड़े रहिए और हमारी वीडियोस को लाइक कमेंट और शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि आपको नई वीडियो आने वाली जल्दी मिल सके।